हेलो गाइस, आज हम बात करते हैं मेटेलिक पॉलिस्टर के बारे में। ये प्रिंटर है। ये मल्टी कलर लेवल है। ये इसमें काफ़ी प्रिंटिंग है, 6 कलर में है प्रिंटिंग। और इसकी शाइनिंग काफ़ी अच्छी शाइनिंग है। तो गाइस, जैसे कि आप देख रहे हैं, ये एक बोतल लेबल है। ये सिरप बोतल, ये सिरप लेबल है। ये सिरप की बोतल में लगना है ये देखिए। और इसकी क्वालिटी काफ़ी बेस्ट है। और जो ब्रांड है ये एवरी का है। तो ये एवरी ब्रांड है। उसकी गमिंग, इसकी क्वालिटी काफ़ी बेस्ट होती है मेटेलिक की। देखिए, ये पीछे से ऐसे शाइनिंग करता है। ये शाइनिंग और आगे से भी सेम ऐसा है, बस इसकी पीछे गमिंग है। इसकी गमिंग की क्वालिटी काफ़ी बेस्ट है। ये देखिए। और ये हम जो भी लेवल स्टिक बनाते हैं ये एसिड फॉर्म में नहीं है हमारा, ये रोल फॉर्म में है। रोल फॉर्म में। और हमारी प्रिंटिंग क्वालिटी काफ़ी बेस्ट है, बेस्ट से भी बेस्ट है। जैसे कि आप सब देख सकते हैं, ये मेटेलिक में है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, ये है मेटेलिक पॉलिस्टर। एवरी पेपर है, ये है मेटेलिक पॉलिस्टर। देखिए, इसकी शाइनिंग काफ़ी बेहतरीन आ रही है। शाइनिंग, इसकी चमक काफ़ी अच्छी है। इस पर 6 कलर की पेंटिंग हुई है और ऊपर से वार्निश भी हुई है, जिससे कि काफ़ी यूवी कलर है। ये यूवी चली हुई है, जिससे इसकी शाइनिंग काफ़ी अच्छी आ रही है। जैसे कि आप देख सकते हैं, अच्छी शाइनिंग है। और यहाँ पे बैच प्रिंटिंग के लिए हमने ये विंडो छोड़ रखा है। यहाँ पे वार्निश नहीं है। अगर किसी को भी ये लेबल स्टिकर परचेज करना हो या प्रिंटिंग करवानी हो, मल्टी कलर लेवल या सिंगल कलर प्लेन प्रिंटेड, हम सारे करते हैं। और अपना कॉन्टेक्ट नंबर मैं अपना डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, जिससे आप वहाँ से कॉन्टेक्ट हमें कर सकते हैं। बेस्ट प्राइस में आप हमसे परचेज कर सकते हैं लेबल स्टिकर। बेस्ट क्वालिटी एंड बेस्ट प्राइस। गाइस, अभी आज मैं आपको इस पे चिपका के दिखाता हूँ, इस बोतल पे। एक्चुअली ये जो बोतल है तो पानी का है, बट हमारे पास ऐसा बोतल है नहीं, अवेलेबल नहीं है हमारे पास। तो इसको मैं इस पे पेस्ट करके दिखाता हूँ आपको, चिपका के। देखो ऐसे, ये ऐसे बोतल पे लगना है। तो इसका अपना बोतल होगा सिरप का, ये ऐसे पे लगेगा।